आज मैं एक बहुत ही मज़ेदार एंड फटाफट से बनने वाला स्नैक बना रही हूँ। मैं आज बना रही हूँ पनीर टिक्का टोस्टी और ये टोस्टी को मैं बना रही हूँ मेरे नए कैफ के इनबिल्ट माइक्रोवेव ओवन में। पनीर टिक्का टोस्टी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे ये 150 ग्राम पनीर लिया है और इसको मैंने हाथों की मदद से ऐसे क्रम कर दिया है। और अब ये पनीर को हम हल्का सा मैरिनेट करेंगे। अब पनीर में मैं ऐड कर देती हूँ 1 टीस्पून जितना ये टिक्का मसाला है मेरे पास। आपके पास नहीं है तो आप पाव भाजी मसाला, गरम मसाला, किचन किंग मसाला किसी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। थोड़ा सा नमक भी ऐड करेंगे। एक अच्छे से मिक्स कर देते हैं पनीर को। अब ये पनीर को हम साइड में रख देते हैं और ये मेरे पास 2 टेबलस्पून जितना मेयोनीज लिया है। इसमें मैं ऐड कर देती हूँ ये गार्लिक की चटनी। आप चाहो तो हरी चटनी का भी इस्तेमाल कर सकते हो। अब ये मिक्स कर देते हैं मेयोनीज को। तो अब टोस्टी बनाने की शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे तो नॉर्मल रेगुलर ब्रेड लिया है, आप कोई भी ब्रेड का इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसको मैंने हल्का सा रोस्ट कर लिया है ताकि जो भी स्प्रेड हम इसके ऊपर लगाए तो ब्रेड सॉगी ना हो जाए। तो अब ये मेयोनीज थोड़ा सा मैं ब्रेड पे स्प्रेड कर देती हूँ। और अब ये ब्रेड के ऊपर ये जो मैरिनेटेड पनीर है वो मैं स्प्रेड कर देती हूँ। अब पनीर के ऊपर मैं थोड़ा सा चीज़ भी ऐड कर देती हूँ, इससे बहुत ही अच्छा स्वाद आएगा टोस्टी में। और अब ये टोस्टी के ऊपर मैं कुछ प्याज एंड कैप्सिकम रख देती हूँ। तो अब ये पनीर टिक्का टोस्टी को मैं कैफ के माइक्रोवेव में कुक करने वाली हूँ। तो ये जो माइक्रोवेव की ग्रिल आती है उस पे मैं टोस्टी को ले लेती हूँ। तो अब टोस्टी को कुक करते हैं कैफ के माइक्रोवेव में 2 मिनट के लिए। ये माइक्रोवेव ओवन में फुल्ली टच इजी फंक्शन है और प्री लोडेड प्रोग्राम फॉर डिफरेंट टाइप्स ऑफ कुकिंग। वेट और टाइम के हिसाब से ऑटो डिफ्रॉस्ट फंक्शन भी है। यहाँ पे मैं टोस्टी के लिए एक टिप देना चाहूँगी कि जैसे ही आप माइक्रोवेव से बाहर निकालेंगे टोस्टी को तो हल्की सी आपको सॉफ्ट या सॉगी लगेगी, पर थोड़ी देर मतलब कि 1-2 मिनट के लिए छोड़ देंगे ना तो वापस से वो क्रिस्पी एंड करारी बन जाएगी। तो चलिए अब फटाफट से ये डिलीशियस टोस्टी की प्लेटिंग करते हैं। तो लीजिए तैयार है अट्टरली डिलीशियस पनीर टिक्का टोस्टी, जिसको मैंने बनाया है कैफ के इनबिल्ट माइक्रोवेव ओवन में। Super quick and utterly delicious. Must try recipe.